नमस्कार, न्यूज मोबाइल समाचार में आपका स्वागत है। ये है देश दुनिया की सबसे बड़ी खबरें। बीजेपी और कांग्रेस ने एक दूसरे पर पुलवामा आतंकी हमले का राजनीतिकरण करने का आरोप लगाया। किसानों ने अपनी मांगे पूरी करने के लिए नासिक से मुंबई तक पद यात्रा शुरू की। सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत ने मेड इन इंडिया लड़ाकू विमान तेजस में उड़ान भरी, उसे अद्भुत बताया। अक्षय कुमार और परिणीति चोपड़ा की फिल्म केसरी का ट्रेलर हुआ रिलीज। इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, हार्दिक पांड्या चोट के कारण बाहर हुए, रविंद्र जडेजा लेंगे उनकी जगह। न्यूज मोबाइल समाचार देखने के लिए धन्यवाद। आप हमसे जुड़े रहें, फॉलो करें न्यूज मोबाइल इंडिया को ट्विटर पर, मुझे फॉलो करें @सौरभ शुक्ला ट्विटर पर। न्यूज मोबाइल से जुड़ने के लिए धन्यवाद।